हेलो एंड गुड मॉर्निंग। दिस इज द थर्ड लेक्चर ऑफ GOC 2। एंड हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं द स्टेबिलिटी ऑफ द कार्बोकेटायंस, ऑल दिस थिंग्स वी हैव डिस्कस्ड। एंड डांसिंग रेजोनेंस वी हैव डिस्कस्ड इट, स्टेबिलिटी ऑर्डर ऑफ द थ्री इज मोर बिकॉज देर इज अ मोर चांस ऑफ डांसिंग रेजोनेंस फ्रॉम द थ्री साइड्स देन वन देन टू। नाउ कमिंग टू नेक्स्ट स्टेबिलिटी ऑर्डर and how to decide the stability order of the next compound, let us take an example of 1, 2, and 3. See, first of all, what is the common here? Common here is that there is a six member ring, there is a six member ring, there is a six member ring, and we have to decide which carbocation is more stable, right? In this case, what we see, the number of alpha hydrogen, you have to just calculate what is the total number of alpha hydrogen at 1, total number of alpha hydrogen at 2 carbocation, and 3 alpha hydrogen. So on that account, we assume that in this case 1, the alpha hydrogen should be 1 alpha, right? In this case, if you go through, I think there is a 2 alpha, and in this case you will go through, there is a 2, 3, 5 alpha, right? You can calculate that how many alpha that you can calculate it. Just like that, here you can get 3 alpha hydrogen, here you can get 2 alpha hydrogen, in this case you get 1 alpha hydrogen for the carbocations I'm talking about. I'm talking about only for the carbocations, and there is no alpha hydrogen here, right? And in this case you see there is one alpha hydrogen, and apart from that, the stability order you can get directly that the third is more stable, and also in addition to that, this carbocation have compound number 3 carbocation have resonance, and resonance ke sath bolenge this is a allylic carbocation. To ek effect isme add ho gaya, add on ho gaya, allylic carbocation. एलाइलिक कार्बोकेटायन यहाँ पे मिला थर्ड में, देन सेकंड में भी आपको क्या होगा, देयर इज द एलाइलिक कार्बोकेटायन, ठीक है? लेकिन वन में यू विल नॉट फाइंड नो एलाइलिक, मतलब देयर इज नो एलाइलिक कार्बोकेटायन्स, ओके? तो इन दिस केस द एलाइलिक कार्बोकेटायन इज जस्ट एडिटिव, इट इनहेंसेस द स्टेबिलिटी. Allylic carbocation that enhances, right? So in if you take the condition of 1, what will you see? The 1 carbocation has 1 alpha hydrogen and no allylic system. That means 1 should be always in the lowest order of the stability, right? And apart from that, second and third are the both are the allylic carbocation. Yes, we know that, but in this case second there is only 2 alpha hydrogen and there is a 5 alpha hydrogen. I have repeated it from the earlier classes that what we have repeated that more alpha hydrogen, more is the stability of the carbocation, right? That's why the 3 greater than 2 greater than 1. So I think that you understood this, all right? First of all, you have to think the
alpha hydrogen. Then what is the add-on effect? Is a allylic carbocation or the benzylic carbocation, right? Let us crack this form. So in A, let us calculate the number of alpha hydrogen in each case, right? Let us calculate the number of alpha hydrogen. So you think that in the D there is a 9 alpha hydrogen, right? In this case, you see there is a 6 plus 1, that is a 7 alpha hydrogen, right? There is a 5 alpha hydrogen above, and there is a 2 alpha hydrogen. And this is very easy questions. By the use of the alpha hydrogen, you can calculate, and the alpha hydrogen, that means hyperconjugation, right? So more alpha hydrogen, more hyperconjugation, 7 alpha hydrogen, 5, then 2 alpha hydrogen, 9, 7, 5, 2, that is a DCBI. Very good. In another question, J, in a J question that asked that the draw all the isomeric form of the C5H11 carbocation, which one is most stable? You have to calculate total number of the isomeric of the C5H11 carbon, right? So first of all, you have to think that if you take a 5-membered long chain and you have to decide where the plus charge can be situated. It can be situated over here. It can be situated over here. And the possibility of a straight chain of the 5-carbon, that there is no any possibility. यहाँ पे कोई possibility नहीं है 5-carbon को लेकर के, बस plus को क्या कर रहे हैं 1, 2, 3 position पे set कर दिए हैं, तो वहां पे stability पता चल गया, ठीक है? And after that come to the 4-carbon. 4-carbon set, and you have to decide, you can draw the next of the chain isomer, right? So D, then after 4-carbon, there is a E, matlab, there, I think that D and D should be positional isomer, I think. Let us see what is that. D and C, kya hai? No, but D and C, what happened in the D and E, I think that the plus charge that moves, right? So plus charge that moves, and possibility of next 4-carbon that you can see here, 4-carbon and the plus charge in the, and I have darked this and shaded this region because of this carbocation is one of the best carbocation, stable carbocation, because of the more alpha hydrogen. You can count the number of alpha hydrogen in this case. I think that should be 6, 6, 2, 8, right? That's why this is more stable, okay? And coming to the next question, let us take example of the NIT, IIT carbocation that I have used here, right? So A is more stable because of the NIT carbocation, because the lone pair of nitrogen that shifts towards the carbocation of the CH, right? And this case will not be seen in the B and in the C, because the carbocation is not immediate to the nitrogen, oxygen and sulfur. But in this case, you have to see the carbocation is not nearest to the nitrogen, right? So here you see that the A should be always in greater side. What about B and C? In B and C, what happened? In B and C, the property of resonance, B and in B and C, carbocation is not nearest to
नाइट्रोजन समझ गया। जो इन बी एंड सी क्या आ रहा है कि बी एंड सी में यू सी जो कार्बोटेन इज नॉट नियरेस्ट टू द नाइट्रोजन लोन पेयर राइट। तो इन दिस केस यू विल नॉट सी दिस काइंड ऑफ द रेजोनेंस, ये रेजोनेंस आपको इस तरह से नहीं दिखेगा शिफ्टिंग ऑफ द लोन पेयर टू द कार्बोकैटायन। बट व्हाट वी हैव टू कंसीडर हियर, वी हैव टू कंसीडर हियर द इफेक्ट दैट इज अ माइनस आई इफेक्ट। सो इन दिस केस द नाइट्रोजन विल शो यू व्हाट नाइट्रोजन विल शो यू इन दिस केस बोथ केस द नाइट्रोजन विल शो यू माइनस आई इफेक्ट राइट। So from the way of the minus I effect, you can say that किसमें ज़्यादा minus I लग रहा है आप ये सोचो। And minus I that is the distance, ये कार्बोकैटायन ये नाइट्रोजन है, यहाँ से देखो डिस्टेंस कार्बोकैटायन से नाइट्रोजन का जो डिस्टेंस है ये कम है, यहाँ पे minus I लगेगा ठीक है। और यहाँ पे जो नाइट्रोजन है उसके बाद यहाँ पे क्या है कार्बोकैटायन है ठीक है। और दूसरा चीज एक चीज यहाँ पे एक और चीज देखना है और दैट इज CH3 का यहाँ पे क्या है दैट इज अल्फा हाइड्रोजन। CH3 क्या यहाँ पे शो कर रहा है अल्फा हाइड्रोजन। तो वी हैव टू सी व्हाट वी सी टोटल कैटेगरीज रेट in B what happens minus I and also plus charge that's showing plus charge यहाँ पे क्या show कर रहा है plus charge के बगल में CH3 है that CH3 that shows hyperconjugation, ये hyperconjugation भी दे रहा है ठीक है। अच्छा यहाँ पे रहा कि C में बस minus I effect show करेगा, in B there you see the possibility of the hyperconjugation and negative charge but in this case the hyperconjugation will dominate because of the 3 alpha hydrogen and 2 alpha hydrogen that is equal to 5 alpha hydrogen, in this case only 2 alpha hydrogen theek hai। Hyperconjugation if you take the case and this will give you what 5 alpha hydrogen and this will give you 2 alpha hydrogen right। To main fir se bata raha hu ki if you have the system that contains a condition of nitrogen that lone pair that is shifted towards the carbocation, in this case this carbon this compound will be more stable, but apart from that if this thing is not satisfied you can use the general rule of the stability of the carbocation. And the next that is the ring. So in the ring what you have to write that D is more stable than C is more stable than B is more stable than A ठीक है। तो stability is inversely proportional to the ring strength मतलब रिंग स्ट्रेंथ जितना ज्यादा होगा उतना वो स्टेबिलिटी क्या होगा कम होगा बस ठीक है। यहाँ पे जो ये कंपाउंड है ए इसका क्या है स्टेबिलिटी कम क्यों है क्योंकि इसमें रिंग स्ट्रेंथ क्या है ज्यादा है मतलब 3 मेंबर्ड रिंग है विद कार्बोकैटायन्स। फिर जैसे जैसे हम बी से सी सी से डी की तरफ शिफ्ट करेंगे तो यहाँ पे रिंग स्ट्रेंथ क्या हो जाएगा कम हो जाएगा That's why the stability going to be increase. बस में छोटा सा कॉन्सेप्ट है ओके। एंड द नेक्स्ट नेक्स्ट कंपाउंड आई थिंक दैट आई विल गिव यू द नेक्स्ट कंपाउंड एम एन एंड ओ यू हैव टू वॉच इट राइट हाउ दिस स्टेबिलिटी हाउ दिस कंपाउंड इज स्टेबल देन दिस you have to check it from your own perspective right। Similarly in the A B C and I have discussed it in the earlier question the carbocation you have to see the number of alpha hydrogen as well as the allylic system that is maintained or not
right? And you can do it. A is more stable because of the dancing resonance, right? And the stability of A, B, C. A is greater and stable than B, then C. In this case, you can get it directly by calculating the number of alpha hydrogen, right? And the next part, we are moving towards the, and that is the rearrangement. And the rearrangement topic is very important as it is very important from the perspective of your exam, either it from the medical, JE advanced, JE means everywhere. And if you mastered this type of the topic, just like the rearrangement, then after that you can solve maximum questions. Maximum question within 2 to 3 weeks, right? From now to 2 to 3 weeks. So what is the rearrangement? Whenever there is an intermediate carbocation is formed, and the rearrangement we will see first of all in the carbocation. Okay, it rearranges to more stable one. The carbocation rearranges to more stable one. That means there is a possibility of the rearrangement. And why the rearrangement taking place? Because the it wants that I will become more stable, right? ये रीअरेंजमेंट होते रहता है. ये रीअरेंजमेंट आप ऐसे भी देख सकते हैं, सपोज कि इफ समवन इज अनस्टेबल, राइट? इफ समवन इज अनस्टेबल तो वो क्या कर रहा है, रीअरेंज करेगा, मतलब कि वो ही इज ट्राइंग टू गेट स्टेबल, राइट? इफ समवन इज अ मतलब वो अगर पढ़ाई करता है तो पढ़ाई करने का मतलब है कि वो ही इज अनस्टेबल, हिज माइंड इज ऑलवेज थिंकिंग अबाउट दैट ये उसका एग्जाम कैसा होगा, ये होगा, वो होगा, बहुत सारा चीज. तो ही ट्राई टू फोकस ऑन दैट एंड आफ्टर क्लियरिंग द एग्जामिनेशन ही बिकम स्टेबल, राइट? नाउ इन दिस टाइम द स्टूडेंट इज जस्ट लाइक दैट द दिस इंटरमीडिएट. व्हाई दिस इंटरमीडिएट? बिकॉज दिस इंटरमीडिएट आर क्वाइट रिएक्टिव एंड ऑलवेज ट्राई टू रीअरेंज फ्रॉम वन पार्ट टू द अनदर पार्ट. And what is the driving force? And the driving force, that is the stability of the carbocation. Means if the carbocation that will be stable, right, then the rearrangement will not take place. If carbocation is unstable, that means the rearrangement will take place because to stable that carbocation. And we have seen that the very shifting of the hydrogen alkyl aryl and 1-2 bond, and this is called 1-2 shift. Basically, this is known as a 1-2 shift, right? This is very, very important 1-2 shift, right? And we call it as 1-2 shift in the sense of the hydride shift, then alkyl shift, then aryl shift, then this is bond shift, right? और रीअरेंजमेंट में हम देखेंगे देर इज द रिंग एक्सपेंशन एंड रिंग कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, ठीक है? सो लेट अस फर्स्ट ऑफ ऑल लुक एट व्हाट इज 1-2 हाइड्राइड शिफ्ट. 1-2 हाइड्राइड शिफ्ट यू हैव टू कंसीडर दिस थिंग. लेट मी सेट 1-2, दैट मींस one carbon and second carbon, all right? Okay, so in carbon number one, and this is carbon number two suppose, and if you see kya ye compound kya stable hai, so first of all you have to calculate the number of alpha hydrogen for this carbon. Carbon number two, which is alpha carbon, that is, this is alpha carbon, right? And this is alpha carbon that contains only one hydrogen, and that is I can say there is only one alpha hydrogen, ठीक है? इसमें बस एक अल्फा हाइड्रोजन है. तो दिस इज ये रिअरेंज करेगा कि नहीं करेगा, लेट अस सी.
इसको ये थ्योरी मत बना लेना कि ये रिअरेंज करेगा, हो सकता है रिअरेंजमेंट ना भी हो, समझ आ रहा ना। तो वन अल्फा हाइड्रोजन यू हैव टू वॉच, आपको देखना है ठीक है कि ये करेगा कि नहीं करेगा। जैसे सपोज कि ये हाइड्रोजन को हम तोड़ करके प्लस में लगा दिए, एंड बच्चे ध्यान देना, दिस इज हाइड्राइड शिफ्ट, हाइड्रोजन एच प्लस नहीं, एच माइनस का शिफ्ट हो रहा है। हाइड्राइड का मतलब क्या होता है, एच माइनस का शिफ्ट होगा राइट। अगर एच माइनस का शिफ्ट होगा तो कार्बन वन पे क्या चार्ज आ जाएगा, प्लस, और एच माइनस यहाँ पे क्या बना लेगा, सी प्लस के साथ क्या बना लेगा, बॉन्ड बना लेगा। इतना क्लियर कर लो पहले, ठीक है। हाइड्राइड शिफ्ट मतलब एच माइनस, एच माइनस गो टू द कार्बन नंबर टू एंड फॉर्म अ बॉन्ड, एंड इन द कार्बन वन देर इज द प्लस चार्ज दैट अकर्स, एंड दिस इज द शिफ्ट, दिस इज अ रीअरेंजमेंट, दिस इज ओनली द रीअरेंजमेंट एंड दिस इज नॉट द रिएक्शन। ये कोई रिएक्शन नहीं है, दिस इज अ रीअरेंजमेंट, इसको समझना है ठीक है। रीअरेंजमेंट हो रहा है इसमें, कोई रिएक्शन नहीं है, दिस इज नॉट एनी रिएक्शन राइट। एंड आफ्टर दैट यू सी नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन, इन दिस केस दिस कार्बन हैज अ थ्री अल्फा हाइड्रोजन एंड थ्री अल्फा हाइड्रोजन दैट इज सिक्स एंड वन अल्फा हाइड्रोजन दैट इज इक्वल टू सेवन। सो इन दिस केस व्हाट हैपेंड, देयर इज अ सेवन अल्फा हाइड्रोजन एंड दिस कार्बोकेटायन विल इज मोर स्टेबल, ये कार्बोकेटायन है दैट इज रिलेटिवली मोर एंड मोर एंड मोर स्टेबल राइट। सो आई कैन से दैट द रीअरेंजमेंट टेक प्लेस, रीअरेंजमेंट टेक प्लेस। अच्छा एक चीज है, ये वन अल्फा से सेवन अल्फा जा सकता है, लेकिन अगर मान लीजिए सेवन अल्फा से हम बोल दें वन अल्फा में रीअरेंजमेंट करना चाहते हैं सपोज, दैट इज नॉट पॉसिबल। सेवन अल्फा दैट इज अस्टेबल, एंड व्हाई एनीथिंग, व्हाई एनीवन ट्राई टू गो फ्रॉम द स्टेबिलिटी टू अनस्टेबल, कोई भी क्यों जाना चाहेगा अनस्टेबिलिटी से अनस्टेबिलिटी की तरफ राइट। बिकॉज एट लास्ट वी वॉन्ट स्टेबिलिटी, दिस कंपाउंड वॉन्ट्स स्टेबिलिटी राइट। इसलिए यहाँ पे क्या हुआ है, हाइड्राइड शिफ्ट हुआ है एंड वी हैव मार्क्ड, हमने क्या मार्क किया यहाँ पे, दिस इज वन दिस इज टू, दिस इज वन टू हाइड्राइड शिफ्ट, एंड इफ द एच माइनस शिफ्ट दिस इज कॉल्ड हाइड्राइड एंड वन टू हाइड्राइड शिफ्ट, एंड दिस इज अकर्स बिकॉज ऑफ द स्टेबिलिटी ऑफ द कार्बोकेटायन दैट इज अचीव्ड एट फाइनली, बिकॉज दिस इज सेवन अल्फा दिस इज वन अल्फा। बट ऑन द सेम वे यू कैन नॉट गेट फ्रॉम राइट टू लेफ्ट, बिकॉज दिस कार्बोकेटायन इज मोर स्टेबल एंड दिस कार्बोकेटायन इज लेस स्टेबल। ऑलराइट, नाउ टेक अनदर एग्जाम्पल ऑफ द वन टू अल्काइल शिफ्ट। सो लेट अस कैलकुलेट द नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन हियर इन दिस कार्बन। आई थिंक दैट द नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन दैट इज इक्वल टू थ्री, दैट इज इक्वल टू थ्री। एंड आफ्टर अल्काइल शिफ्ट दैट मीन्स आई एम टेकिंग दिस सी एस थ्री शिफ्ट राइट। हम इस सी एस थ्री को शिफ्ट करना चाहते हैं, तो सी एस थ्री कौन सा लेंगे, सी एस थ्री माइनस लेंगे। सी एस थ्री क्या लेंगे, सी एस थ्री माइनस लेंगे, और सी एस थ्री माइनस को कहाँ शिफ्ट करेंगे, वी विल शिफ्ट सी एस थ्री माइनस ओवर दिस प्लस ठीक है। तो अब प्लस कहाँ पे आएगा उसको ध्यान देना है, प्लस आएगा यहाँ पे और सी एस थ्री आ जाएगा यहाँ पे, समझ में आ गया बात। अब कैलकुलेट करो, कैलकुलेट क्या करना है कि द नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन, एंड इन दिस केस द नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन दैट इज इक्वल टू आई थिंक सो सेवन। सो व्हाई दिस थिंग हैपेंस, बिकॉज ऑन मूविंग फ्रॉम लेफ्ट टू राइट यू विल सी द नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन दैट इंक्रीजेस राइट, एंड
it becomes more stable. So why the rearrangement take place? So why the rearrangement take place? मेरे क्वेश्चन है यहाँ पे, ये बच्चे क्वेश्चन, मतलब आप भी क्वेश्चन कर सकते थे कि सर ये हाइड्रोजन भी शिफ्ट किया जा सकता है कि नहीं। अच्छा क्वेश्चन नंबर वन, हाइड्रोजन अगर ये शिफ्ट होता है सपोज, तो दो केस बनाना और चेक करना हाइड्रोजन, अगर ये हाइड्रोजन अगर शिफ्ट होता है यहाँ पे तो क्या स्टेबिलिटी मिलेगा कि नहीं मिलेगा, समझ रहे बात, इसको चेक करिएगा। तो यहाँ पे हाइड्रोजन शिफ्ट नहीं होगा, क्या होगा, मिथाइल शिफ्ट होगा। मिथाइल इज अ पार्ट ऑफ द अल्काइल शिफ्ट, वी कॉल्ड इट एज अ 1-2 अल्काइल शिफ्ट, बिकॉज ऑल दिस थिंग हैपेंस इन अ 1-2 वे, एंड दिस इज 1, this carbocation angle is equal to 2, right? Similarly, if you talk about, I'm just going directly, this is 1, this is phenyl, pH minus, that go to 2 plus, and the creation of the plus over here, and you see there is a number of alpha hydrogen over this carbon. This carbon mein number of alpha hydrogen count kar lein. इस पे अल्फा हाइड्रोजन काउंट कर ले, इस पे अल्फा हाइड्रोजन काउंट कर ले, यू विल सी आई थिंक देयर इज नो अल्फा हाइड्रोजन ओवर हियर, यहां पे कोई अल्फा हाइड्रोजन नहीं होगा, लेकिन यहां पे आई थिंक सो द नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन दैट इज इक्वल टू 7, यहां पे अल्फा हाइड्रोजन कितने होंगे, 7 होंगे, ठीक है। तो दैट्स व्हाई दिस फिनाइल ग्रुप माइग्रेट्स ओवर हियर एंड दिस इज कॉल्ड 1-2 अराइल शिफ्ट, राइट। And the some of the more example, and if you see what is the possibility, which things to be shift, suppose this is methyl, and this methyl if gets shifted over here, formation of carbocation over here, and if you compare this both this carbocation, you will see it varies, because the number of alpha hydrogen, I think यहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन कितना है, आप कैलकुलेट करना, यहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा मिलेगा, ठीक है। That's why this thing rearranges. And similarly, same way phenyl group pH minus that shifted from one part to another part. In this case, you see plus charge over carbon and that carbon connected to phenyl group and this phenyl group, and because of that phenyl group क्या करेगा, resonance करेगा। तो कार्बोकैटायन दैट इज स्टेबल ड्यू टू द रेजोनेंस ऑफ द फिनाइल ग्रुप एंड हैविंग आल्सो टू अल्फा हाइड्रोजन, गॉट। तो आपको बस अल्फा हाइड्रोजन पे नहीं, मतलब यू हैव टू सी, आई हैव टोल्ड यू द फॉर्मूला ऑफ AEMHI एंड दिस थिंग आल्सो रीअरेंजेस, बिकॉज when this carbocation moves towards this carbon alpha hydrogen that is equal to 3, as well as this carbocation is a allylic carbocation, so why the stability take place. And after that, if you see this hydrogen shifted, which hydrogen shifted, there is a possibility that this hydrogen, two hydrogen that can shift. Let me take another color. Yes, blue, and that is red hydrogen. Possibility of the hydride shift from the red hydrogen and the blue hydrogen. So, what is your choice? Aapka choice kya? And the choice that is the blue hydrogen, because when this carbocation that is formed. And this carbocation that is stabilized by, a carbocation that is stabilized by this OH. And OH will show, what will it show? That is a plus M effect. Plus M effect ये show करेगा, जिसकी वजह से ये carbocation को क्या कर रहा है, पूरा ये stable कर रहा है, right? लेकिन अगर यहाँ पे carbocation अगर बनता, तो यहाँ पे सी एच ओ क्या है, दैट इज अ माइनस आई इफेक्ट शो करेगा, जिसकी वजह से कार्बोकैटायन इज नॉट माइनस एम इफेक्ट, राइट। सो द कार्बोकैटायन विल नॉट अरेंज इन दैट पार्ट, एंड देयर इज अ रिएक्शन, यहाँ पे एक रिएक्शन है,
कर लेना, कुछ नहीं है, हम बता देते हैं इसमें कैसे करना है। कार्बो कटायन देखो, एच प्लस को यहाँ पे ऐड करोगे, सी एच टू सी एच थ्री बन जाएगा, प्लस यहाँ पे आ जाएगा। अगर प्लस यहाँ पे आएगा तो हाइड्राइड शिफ्ट कर देंगे तो प्लस कार्बन पे आ जाएगा, प्लस कार्बन पे आ जाएगा तो फिर क्या करेंगे, बी आर माइनस को यहाँ पे अटैक कर देंगे, तो पार्ट पूरा बन गया। बहुत ईजी है, राइट। एंड दिस इज द केस ऑफ द रिंग एक्सपेंशन। एंड लेट अस टॉक लिटिल बिट ऑफ द रिंग एक्सपेंशन। रिंग एक्सपेंशन हम इसको देखते हैं कितना जल्दी खत्म कर पाते हैं, ठीक है। सपोज आपको रिंग एक्सपेंशन के लिए याद रखना है कि रिंग एक्सपेंशन मतलब रिंग का एक्सपेंशन होता है कि 4 से 5 जा सकता है, देन 5 रिंग से 6 मेंबर तक जा सकता है, 6 7 तक जा सकता है, राइट। 7 से 6 मुश्किल है आना, 7 मेंबर से 6 मेंबर आना मुश्किल है, ठीक है। ये नहीं बोल रहे हैं कि नहीं होगा, लेकिन 7 से 6 मेंबर आना दैट इज मुश्किल, ठीक है। 6 से 7 दैट इज वेरी इजिली हो जाएगा, लेकिन 6 7 से 6 आना थोड़ा सा क्या है, मुश्किल है। एंड द 7 7 टू 6 आ रहा है, दैट इज कॉल्ड रिंग कॉम्प्रेशन। सो सपोज दिस इज अ कंपाउंड, ये एक कंपाउंड है सपोज, तो क्या इसका रीअरेंजमेंट करेंगे, तो वी हैव टू सी द नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन एंड द स्टेबिलिटी ऑफ दिस कार्बोकैटायन। इज नॉट क्वाइट बिट स्टेबल बिकॉज ऑफ द वन अल्फा हाइड्रोजन, राइट। लेट अस थिंक, अगर हम इसको क्या करते हैं, बच्चे याद रखना इसको नंबरिंग जरूर करना, कि नंबरिंग नहीं करोगे तो गलत होने का चांस ज्यादा है, ठीक है। और नंबरिंग की है यहाँ पे, ध्यान देना बच्चा, दिस इज 1, दिस इज 2, दिस इज 3, दिस इज 4, दिस इज 5, राइट। और यहाँ पे 2 और 5 को घेरे क्यों है, क्योंकि 2 और 5 से हम एक शिफ्ट करने वाले हैं, एंड दैट इज द रिंग एक्सपेंशन, ठीक है। तो व्हाट वी हैव टू डू, कि हम ऐसा रिंग एक्सपेंशन करेंगे, उससे पहले क्या करेंगे, नंबरिंग करेंगे 1 2 3 4 5। ब्लू एक ऐसा बॉन्ड है, वही शिफ्ट किया जा सकता है, तो कैसे शिफ्ट किया जाएगा, 1 और 5 वाला बॉन्ड मान लो कि फॉर्म हो रहा है, 1 और 5 वाला बॉन्ड क्या हो रहा है, फॉर्म हो रहा है, ठीक है। लेकिन टूट कौन सा रहा है बॉन्ड, उसके लिए टूटेगा 2 5 क्या होगा, ब्रेक होगा, क्योंकि 1 और 5 को बॉन्ड को बनाने के लिए 2 और 5 का बॉन्ड क्या करना पड़ता है, ब्रेक करेंगे, वेरी गुड, बहुत अच्छा। लेकिन आपको ये समझना है कि 1 और 5 का बॉन्ड को बनाना है, ठीक है, 2 और 5 को बॉन्ड को तोड़ना है, ठीक है, 1 और 5 का बॉन्ड को बनाना है, 2 और 5 का बॉन्ड को तोड़ना है, तो उसमें समझिए कि प्लस चार्ज कहाँ आएगा, उसके लिए आपको समझना पड़ेगा कि किस कार्बन से बॉन्ड टूटा है, ठीक है। लेट मी राइट कि विच कार्बन बॉन्ड ब्रोक, देन यू विल गेट द आंसर दैट इज इक्वल टू, वो कौन सा आंसर होगा इसमें, 2। कार्बन नंबर 2 में देखोगे, वहां पे जाकर के देखोगे कि वहां जैसे 1 और 5 को जब बनाएंगे तो 2 5 को तोड़ेंगे, तो वहां पे 2 पे क्या होगा, 2 वाला कार्बन से बॉन्ड ब्रेक हुआ है, एक्चुअल में 2 वाले कार्बन से बॉन्ड ब्रेक हुआ है, जिसकी वजह से अब जो प्लस होगा, प्लस किधर आ जाएगा, प्लस आ जाएगा, प्लस कहाँ आ जाएगा, एट 2, प्लस चार्ज एट 2, बिकॉज विच कार्बन बॉन्ड ब्रोक दैट इज इक्वल टू 2, राइट। एंड दैट्स व्हाई द चार्ज दैट अकर्स इन द 2, और इसको एक्सपेंड करके बढ़िया से लिख दिया 5 मेंबर रिंग, इस तरह से बना करके दिस कंपाउंड यू गेट आफ्टर द रिंग एक्सपेंशन, राइट। एंड मेनी मोर एग्जाम्पल, एंड लेट अस थिंक इसको कितना अच्छे से कर पाते हैं। दिस इज ओएच, इफ आई हैव एडेड एच प्लस फॉर्म्स दिस कंपाउंड, राइट। तो मैं आपको थोड़ा सा हिंट देते जाऊंगा, इसको आप खुद करके हमको कॉपी में लिखाइएगा। एच प्लस है, ऐड होगा ओएच पे, वाटर निकल जाएगा, वाटर बन के निकल गया, तो यहाँ पे प्लस आ जाएगा। अब देखो 1 और 5 बॉन्ड को हम क्या करेंगे, फॉर्म करेंगे, 2 और 5 को क्या होगा, ब्रेक होगा,
वन ऑफ फाइव बॉन्ड हो गया तो प्लस यहाँ पे आ गया. एंड देन आफ्टर देयर इज द चांस ऑफ द मिथाइल सी फ्लावर बिकॉज अभी तक यहाँ पे स्टेबल कार्बोकेट आयन नहीं बना है राइट. वन ऑफ टू में ध्यान देना है कि दिस मिथाइल विल मूव टूवर्ड्स द कार्बन एंड द प्लस चार्ज दैट अगेन अकर्स एट वन राइट. यही था मतलब ये और ये दोनों एक ही हैं तो यहाँ पे शिफ्ट हो गया. तो उसके बाद क्या किए हैं यहाँ से हाइड्रोजन एच प्लस को रिमूव करेंगे. एच प्लस देते हैं तो एच प्लस निकालते भी हैं. एच प्लस को निकालेंगे तो ये डबल बॉन्ड बन जाएगा. दिस इज द केस ऑफ दैट. एंड अगर नहीं है तो इसको हम लोग डिस्कस कर लेंगे ठीक है. और ये जो क्वेश्चन है दिस क्वेश्चन इज वेरी इंपॉर्टेंट. इस क्वेश्चन को भी करेंगे राइट. दिस क्वेश्चन इज वेरी इंपॉर्टेंट. इस क्वेश्चन को करेंगे हम लोग राइट. करेंगे उससे पहले आप ये क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर वन आप ना खुद से कर लोगे राइट. सो विल एंड द क्लास.